हेलो फ्रेंड्स, जब भी आपके बच्चों को खांसी हो जुकाम हो तो आप सबसे बेस्ट ये दवा यूज कर सकते हैं। मैं उस बता रही हूँ। ये है अदरक, जो कि मैंने अदरक का ये निकाला है रस। इसको पहले ऐसे पीस के और फिर इसका रस निकाल लीजिए। रस निकालने के बाद इसको भी बॉईल करेंगे। जो मैंने रस निकाला था मैंने वो बॉईल सॉरी देखिए, मैंने ये बॉईल किया है। ये देखिए, ये अच्छे से इसको बॉईल कर दीजिए, क्योंकि कच्चा रस नहीं देते हैं बच्चों को जब खांसी आए। तो सबसे बेस्ट होता है अदरक, जो कि अदरक का देखिए इसमें ये बॉयल होने लगा है। ज़्यादा नहीं करना है, हल्का ही करना है गाइस। बॉयल करने के बाद देखिए बॉयल हो गया है ये, ठीक है। ऐसे हो जाए बस, इसको गैस बंद कर दीजिए गाइस। आपको लेनी है, ये है काली मिर्च एंड ये है लौंग। इसको भी भून लीजिए। देखिए ये मैंने भून ली है। देखिए ऐसी जब भुन जाए तो इसको निकाल के इसको भी पीसना है, बिल्कुल महीन पीसना है गाइस। देखिए गाइस, मैंने इसको बिल्कुल महीन बारीक पीस लिया है। अब जो ये रखा है इसमें आपको मिलाना है। देखिए आपको इसमें अच्छे से इसको मिला लीजिए। एंड अभी इसमें डालना है हनी, क्योंकि तभी अच्छे से मिक्स होगा। ऐसे बच्चे नहीं खा सकते हैं, क्योंकि ऐसे खाने से मतलब बच्ची को उल्टी हो जाएगी, उल्टी वगैरह भी आ जाती है, क्योंकि बहुत तीखा होता है थोड़ा। तो इसलिए भी इसमें मुझे मिलाना है शहद। मैं मिला रही हूँ शहद। ये देखिए ये शहद है गाइस, जो मैं इसमें मिलाने जा रही हूँ। ये देखिए, ये बहुत अच्छा ही शहद है, मेरे घर से ही आया है, सामने का है, बिल्कुल कोई इसमें मिलावट नहीं है, नो केमिकल्स, पूरा प्योर है ये एकदम से। ये देखिए, ये मैंने शहद इसमें डाल दिया है। एंड इसको मुझे करना है मिक्स। मैं भी मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए, जब भी बच्चों को खांसी हो तो ये सबसे घरेलू उपचार ये ज़रूर अपनाएं, क्योंकि बाहर की क्या होती है, दवाई लेने से अच्छा है एक दो बार इसको ज़रूर ट्राई करिए। ये घरेलू होता है, इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, ये बहुत ही अच्छा होता है। बच्चों को तुरंत इससे आराम भी मिलता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा, अगर आपके बच्चों को खांसी जुकाम अगर हो तो। ठीक है गाइस, ये हमारा रेडी हो चुका है। एंड मैं जा रही हूँ आदि को पिलाने। मेरे बेटे को थोड़ा खांसी आना स्टार्ट हो गई है, तो पहले मैं घरेलू उपचार ही करती हूँ। अगर बाय द वे नहीं इससे ठीक होता है फिर मैं डॉक्टर को दिखाती हूँ। ठीक है गाइस, अब मैं जा रही हूँ ये आदि को पिलाने, क्योंकि ये मेरा रेडी हो चुका है। ठीक है गाइस, तो प्लीज़ अगर आपके बच्चों को खांसी आए तो प्लीज़ ये वाला नुस्खा एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। थैंक यू।